भक्त सुरों के नत मुख छूकी मणि किरणों का किया विकास। अतिशय विस्तृत पांपित मिरका किया जिन्होंने पूर्ण विनाश। युगारंभ में भव सागर में डूब रहे जन के आधार। श्री जिनके श्री चरणों में वंदन करके भली प्रकार, वंदन करके भली प्रकार। सकल शास्त्र का मर्म समझकर सुरपति हुए निपुण मतिमान। गुणनायक के गुण गायक हो किया जिन्होंने प्रभु गुणगान। त्रिजग मनोहर थी वे स्तुतियाँ थी वे उत्तम भक्ति प्रधान। अब मैं भी करने वाला हूँ उन्हीं प्रथम जिनका गुणगान। और सुर पूजित चरण पीठ धर प्रभुवर में हूँ बुद्धि विहीन। स्तुति करने चल पड़ा आपकी, हूँ निर्लज ना तनिक प्रवीण, हूँ निर्लज ना तनिक प्रवीण। जल में प्रतिबिंबित चंदा को बालक सचमुच चंदा जान। सहसा हाथ बढ़ाता आगे ना दूजा कोई मतिमान। हे गुर सागर शशि सम सुंदर तब सुचि गुर गण का गुणगान। कोई कर ना सके चाहे वे सुर गुरु सा भी हो मतिमान। प्रलय पवन से यहाँ कुपित हो घड़ियालों का झुंड महान। उस सागर को कैसे कोई भुज बल से तेरे बलवान। तू भी स्वामी मैं हूँ जो तब स्तुति करने को तैयार। मुझ में कोई शक्ति नहीं पर भक्ति भाव का है संचार, भक्ति भाव का है संचार। निज बल को चाचे बिन हिरणी निज शिशु की रक्षा के काज। प्रबल स्नेह वश ढट जाती है आगे चाहे हो मृगराज। मंद बुद्धि हूँ विद्वानों का हास्य पात्र में हूँ नाथ। तो भी केवल भक्ति आपकी मुखर कर रही मुझे बलात्। ऋतु बसंत में कोकिल कूके मधुर मधुर होती आवाज। आम्र वृक्ष पर भूरे के प्रिय गुच्छों में है उसका राज। निष्काल का अलिसम काला जग में फैला तिमिर महान। प्रातः जो रवि किरणों द्वारा शीघ्रतया करता प्रस्थान। जन्म श्रृंखला से जीवों ने बांधा है जो भीषण पाप। जड़ भर में तब उत्तम स्तुति से कट जाता अपने आप। इसीलिए मैं मंद बुद्धि भी करूँ नाथ तब स्तुति प्रारंभ। तब प्रभाव से चित्त हरेगी सत्पुरुषों का ये अविलंब है। इसमें संदेह न कोई पत्र कमलिनी पर जिस भांति संगति पाकर आ जाती है जल कण में मोती सी कांति। दूर रहे स्तुति प्रभु आपकी दोष रहित गुण की भंडार। तीनों जग के पापों का तब चर्चा से ही हो बंटा ढार। दूर रहा दिन कर पर उसकी अति बलशाली प्रभाव विशाल। विकसित कर देती कमलों को सरोवरों में प्रातः काल। तीनों भुवनों के हे भूषण और सभी जीवों के नाथ। हे तनिक ना अधिक अचरज इसमें जो सत्य गुरु का लेकर साथ। तब स्तुति गाता जिन पद पाता इसी धरा पर अपने आप। जो ना कर सके शरणागत को निज समान उससे क्या लाभ। आप पलक दर्शन योगी आपके दर्शन पा दर्शक के नए
चैन हो जाते संतुष्ट पूर्णतः, अन्य कहीं पाते ना चैन। चंद किरण साधवल मनोहर, चीर सिंधु का कर जलपान। खारे सागर के पानी का स्वाद कौन चाहे मतिमान। हे त्रिभुवन के अतुल शिरोमणि, अतुल शांति की कांति प्रधान। जिन अणुओं से रचा आपको सारे जग में शोभावान। वे अणु भी बस उतने ही थे, तनिक अधिक ना था परिमाण। क्योंकि धरा पर रूप दूसरा है, कहीं भी ना आप समान। सुर नर नाग कुमारों की भी आंखों को तब मुख से प्रीत, जिसने जग की सारी सुंदर सुंदर उपमाएं ली जीत। और कहा चंदा बेचारा जो नित्य धारण करे कलंक, दिन में ढाक पत्र सा निष्प्रभ होकर लगता पूरा रंग। पूर्ण चंद्र के कला वृंद सम धवल आपके गुर सब ओर। व्याप्त हो रहे इस जग में उनके यश का कहीं न छोड़। ठीक बात है ज्योति भुवन के स्वामी के हैं, स्वामी के दास मुक्त विचरते उन्हें रोकने कौन साहसी आता पास। यदि सुरांगनाएं तब मन में नहीं लाग सकी तनिक विकार, तो इसमें अचरज कैसा प्रभु स्वयं उन्हीं ने मानी हार। गिरि को कंपित करने वाला प्रलय काल का झंझावात, कभी डिगा पाया क्या अब तक मेरु शिखर को जग विख्यात। प्रभु आप में धुआं न बाती और तैल का भी ना पूर, तो भी इस सारे त्रिभुवन को आभा से करते भरपूर। बुझा न सकती विकट हवाएं जिनसे गिर भी जाते काप। अतः जिनेश्वर जगत प्रकाशक अद्वितीय दीपक है प्रभु आप। अस्त आपका कभी न होता, राहु बना सकता ना ग्रास। एक साथ सहसा त्रिभुवन में बिखरा देते आप प्रकाश। छिपे न बादल के भीतर भी हे मुनिंद्र तब महाप्रताप। अतः जगत में रवि से बढ़कर महिमा के धारी है आप। रहता है जो उदित हमेशा, मोह तिमिर का करता नष्ट। जो नाराहु के मुख में जाता, बादल देते जिसे न कष्ट। तेजस में मुख कमल आपका, एक अनोखे चंद्र समान। करता हुआ प्रकाशित जग को शोभा पाता प्रभु महान। विभु आपके मुख शशि से जब अंधकार का रहा न नाम। दिन में दिन कर निशि में शशि का, फिर इस जग में है क्या काम। शाली धान की पकी फसल से शोभित धरती पर अभिराम। जल पूरित भारी मेघों का रह जाता फिर कितना काम। त्यों तुम में प्रभु शोभा पाता, जग प्रकाशक केवल ज्ञान। जो हरिहरादि आदि प्रभु में होता ज्ञान न आप समान। जो झिलमिल मणियों में पाता, तेज स्वयं ही सहज निखार। कांच खंड में आना सके वे, हो रवि किरणों का संचार। हरिहरादि का ही में सचमुच उत्तम समझ रहा जिन राज। जिन्हें देख कर हृदय आप में आनंदित होता है आज। नाथ आपके दर्शन से क्या जिसको पा लेने के बाद, अगले भव में भी ना कोई मन भाता ना आता याद। जनती है शत शत माताएं, शत शत बार पुत्र गुणवान। पर तुम जैसी सुत की माता हुई न जग में अन्य महान।
महान। सर्व दिशाएं धरे सर्वदा ग्रह तारा नक्षत्र अनेक। पर प्रकाश के पुंज सूर्य को पूर्व दिशा ही जनती एक। सर्व मुनीश्वर यही मानते परम पुरुष है आप महान। और तिमिर के सन्मुख स्वामी हे उज्ज्वल आदित्य समान। एक आपको सम्यक पाकर मृत्युंजय बनते वे संत। नहीं दूसरा है कोई भी मोक्षपुरी का मंगल पंथ। अव्यय विभु अच्युत संख्या से परे आते अरहंत महान। जग ब्रह्मा ईश्वर अनंत गुण मदन विनाशक अग्नि समान। योगीश्वर विख्यात ध्यान धर जिन अनेक होकर भी एक। ज्ञान स्वरूपी और अमल भी तुम्हें संत जन कहते ने। तुम्ही बुद्ध हो क्योंकि सुरों से पूजते हैं तब केवल ज्ञान। तुम्ही महेश्वर शंकर जग को करते हो आनंद प्रदान। तुम्ही धीर हो ब्रह्म आत्महित की विधि का किया विधान। तुम्ही प्रकट पुरुषोत्तम भी हो हे भगवान अतिशय गुणवान। दुख हरता है नाथ जगत के नमन आपको करूं सदैव। वसुंधरा की उज्ज्वल भूषण नमन आपको करूं सदैव। तीनों भुवनों के परमेश्वर नमन आपको करूं सदैव। भवसागर के शोषक हैं जिन नमन आपको करूं सदैव। इनमें क्या आश्चर्य मुनीश्वर मिला न जब कोई आवास। तब पाकर तब शरण सभी गुण बने आपके सच्चे दास। अपने विविध घरों में रहने का था जिन्हें घमन। कभी स्वप्न में भी तब दर्शन कर न सके वे दोष प्रचंड। ऊंचे तरु अशोक के नीचे नाथ विराजे आभावान। रूप आपका सबको भाता निर्विकार शोभा की खान। जो बादल के निकट सुहाता बिंब सूर्य का तेजो धाम। प्रकट बिखरती किरणों वाला विस्तृत तमना अभिराम। मर किरणों से रंग बिरंगे सिंहासन पर निसंदेह। अपनी दिव्य छटा बिखराती तब कंचन संपीली देह। नभ में फैल रहा है जिसकी किरण लताओं का विस्तार। ऐसे रवि ही मानो प्राता उदयाचल पर हो अविकार। कुंद सुमन सम धवल सुचंचल 64 चवरों से अभिराम। कंचन जैसा तब सुंदर तन बहुत सुहाता है गुणधाम। चंदासम उज्ज्वल झरनों की बहती धाराओं से युक्त। मानो सुरगिरि का कंचनमय ऊंचा तच दूषण ऊंचा तट हो दूषण मुक्त। दिव्य मोतियों के गुच्छों की रचना से अति शोभावान। रवि किरणों का धाम रोकता लगता शशि जैसा मन भान। आप तीन जग के प्रभुवर है ऐसा जो करता विख्यात। छह छत्र त्रय तब ऊपर रहकर शोभित होता है दिन रात। गूंज उठा है दिशा भाग पा जिसकी ऊंची ध्वनि गंभीर। जग में सबको हो सत्संगम इसमें जो पटोर अधीर। काल जय का जय घोषक बन नभ में बजता दुधुन विभात। यशोगान नित करे आपका जय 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 तीर्थंकर आद्य। पारिजात मंदार नमेरु संतानक है सुंदर फूल। जिनकी वर्षा नभ से होती उत्तम दिव्य तथा अनुकूल। सुरभित जल कर पवन सहित शुभ होता जिसका मंद प्रपात। मानो तब वचनावली बरसे सुमनाली बन जिन्नाथ। विभु आपके जगमग जगमग भामंडल की प्रभा विशाल। त्रिभुवन में सबकी आभा को लज्जित करती हुई त्रिकाल। उज्ज्वलता में अंतराल बिन अगणित उगते सूर्य समान। तो भी शशि सम शीतल होती हरि निशा का नाम निशान। स्वर्ग लोक या मोक्ष धाम के पथ के खोजी को जो इष्ट। सच्चा धर्म स्वरूप जगत को बतलाने में परम विशिष्ट। प्रकट अर्थ युक्त सब भाषा में परिवर्तन का लिए स्वभाव।
भाव, दिव्य आपकी वाणी कीर्ति, समव शरण में महाप्रभाव। खिले हुए नव स्वर्ण कमल दल, जैसी सुखद कांति के धाम, नख से चारों ओर बिखरती किरण शिखाओं से अभिराम। ऐसे चरण जहाँ पड़ते तब वहाँ कमल 225, स्वयं देव रचते जाते हैं और झुकाते अपना शीश। धर्म देशिना में तब वैभव इस प्रकार जो हुआ अपार, अन्य किसी के वैभव में त्यों नहीं रहा वह सा विस्तार। होती जैसी प्रखर प्रभा प्रभु रवि की करती तम का नाश, जगमग जगमग करने पर भी कहाँ ग्रहों में वही प्रकाश। मद झरनों में मटमेले हैं हिलते डुलते जिसके गाल, फिर मंडराते भोरे का स्वर सुनकर भड़का जो विकराल। ऐरावत सब ऊंचा पूरा आगे को बढ़ता गजराज, नहीं डरा पाता उनको जो तब शरणागत है जिनराज। लहू से लथपथ गिरते उज्ज्वल गज मुक्ता गज मस्तक पार, बिखरा दिए धरा पर जिसने अहो लगाकर एक दहाड़। ऐसा ही न करता हमला होकर हमले को तैयार, उस चपेट में आए नर पर जिसे आपके पग आधार। उस चपेट में आए नर पर जिसे आपके पग आधार। प्रलय काल की अग्नि सरीखी ज्वालाएं वाली विकराल, अत उलट रही हो चिंगारी बन काल सरीखी जिसकी चाल। सबके भक्षण की इच्छुक सी आगे बढ़ती वन की आग, मात्र आपके नाम नीर से वह पूरी बुझती नीराग। कोकिल कंठ सरी का काला लाल नेत्र वाला विकराल, पड़ा उठाकर गुस्से में जो चलता तेरी मेरी चाल। आगे बढ़ते उस विषधर को वह करता पैरों से पाल, अहो वे धड़क जिसके है तब नाम नाग दमनी विषहार। जहाँ हिनहिनाहट घोड़ों की जहाँ रहे हाथी चिंगार, मची हुई है भीषण ध्वनि जो कानों को दे सकती पार। वेश शक्ति रिपिनप की सेना तब गुण कीर्तन से तत्काल, विकृत होती जैसे रवि से विकृत होता तम विकराल। भालों से हत गजराजों के लहू के सरिता में अविलंब, भीतर बाहर होने वाले योद्धा लाद देते हैं कंप। उस रण में तब पद पंकज का होता है जिनको आधार, विजय पताका फहराते वे दुर्जय पुकार संहार। जहाँ भयानक घड़ियालों का झुंड कुपित है जहाँ विशाल हे पातीन मीन भीतर फिर भीषण बड़वानल विकराल। ऐसे तूफानी सागर में लहरों पर जिनके जलयान, तब सुमिरन से भय तज कर वे पाते अपना वांछित स्थान। हुआ जलोदर रोग भयंकर कमर झुकी दुख बड़ा अपार, दशा बनी दयनीय न आशा जीने की भी दिन दो चार। वे नर भी तब पद पंकज की धूनी सुधा को पाकर हो जाते हैं कामदेव से रूपवान पूरे नीरोग। जकड़े ही पूरे के पूरे भारी साकल से जो लोग, बेड़ी से छिल गई पिंडलियाँ भीषण कष्ट रहे जो भोग। सतत आपके नाम मंत्र का सुमिरन करके वे तत्काल, स्वयं छूट जाते बंधन से ना हो पाता बाका बाल। पागल हाथी सिंह दावानल नाग युद्ध सागर विकराल, रोग जलोदर या बंधन से प्रकट हुआ भय भी तत्काल। स्वयं भाग जाता भय से उस भक्त पुरुष का जो मतिमान, करता है इस स्तोत्र पाठ से हे प्रभु बर तब सुचि गुणगान। सूत्र बना गुरु वृंद आपका अक्षर रंग बिरंगे फूल, स्तुति माला तैयार हुई है भक्ति
ही आपकी जिसका मूल, मान तुंग जो मनुज सीनित कंठ धरे उसको हे देव। बड़े नियम से जग में अतुलित मुक्ति रूप लक्ष्मी स्वयमेव, बड़े उसे अतुलित जग में मुक्ति रूपी लक्ष्मी स्वयमेव।